गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। हमारे घर में न्यू वॉशिंग मशीन लाया है, एलजी वॉशिंग मशीन। और बजट वाइज से मुझे लगता है कि एलजी वॉशिंग मशीन बहुत अच्छा है, तो इसलिए मैंने छोटा सा वीडियो बनाया है आपके लिए। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एंड तक देखना। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना, और ये वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना।